तो घर जी। में हम ही लोग 2-3 लोग थे, तो बर्तन धोने पड़ते थे। तो उस दौरान मैंने ये अनुभव किया कि जो माइंड सेट है कि पहले छोटा काम करेंगे। तो बर्तन धोने के दौरान जब हमने चम्मच से शुरुआत की, तो थोड़े देर के बाद क्या होता था, पहले चम्मच, फिर छोटी कटोरी, फिर गिलास, फिर थाली, फिर बड़े बर्तन। तो मेंटली मेंटली क्या कि लगता था कि एकदम थक गए, एग्जॉस्ट हो जी। जाते थे, अच्छा नहीं लगता था एकदम। लगता था ये जी। काम बहुत डिफिकल्ट काम है। एक दिन अचानक मेरे दिमाग में आया कि छोटे बर्तनों को नहीं धो के पहले बड़े बर्तन को धोया जाए। तो हमने शुरुआत कर दी बड़े बर्तन से, कुकर से, कढ़ाई से स्टार्ट किया। और उस दिन काम इतना आसान लगा। मैंने मतलब ये कि मुझे लगा कि मैंने कुछ काम ही नहीं किया। तो फिर मैंने इस पर सोचना शुरू किया कि आखिर ये इसके पीछे की साइकोलॉजी क्या है, क्योंकि बर्तन तो उतने ही हैं।